कि अपनी मर्जी और अल्लाह की मर्जी में जो फ़र्क है उसका नाम गम है। वो फ़र्क मिटा दो, अल्लाह भी खुश और आप भी खुश। फ़र्क है ना, अल्लाह ने कुछ चाहा, आप कुछ और चाह रहे हो। अब अल्लाह ने जो काम आपसे करवाना चाह रहे हैं वो आप कर नहीं रहे हो, अब वो गम बन गया। लेकिन अगर आप उसको कबूल करोगे तो खुशी, और दूसरे की खुशी महसूस करो। किसी ने पूछा ना कि वो हज़रत ने की किताब में लिखा कि बारिश की खूबी क्या है, तो कहा मेरे खेतों को सैराब करती है। कहते हैं बारिश की बुराई क्या है, मेरे भाई के खेतों को भी सैराब करती है। तो दूसरे की खुशी आपका गम बन जाती है। तो हम इस मुआशरे में रह रहे हैं कि दूसरे की खुशी हमारा गम है। अगर दूसरे की खुशी हमारी खुशी बन जाए ना, तो हमारे गम भी ख़त्म हो जाए। फ़र्क सिर्फ इतना।